सो गाइस सब कुछ हो गया बिल्कुल रेडी। ये रहा हेलमेट हम लोगों ने सेटअप किया। अभी हम इस हेलमेट का रिव्यू देंगे, सीधा आपको मिलते हैं बाइक पे मोटो ब्लिंक करते हुए। हे गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को मेरी तरफ से नमस्ते, सिस्टर केम सो अस्सलाम वालेकुम। सो गाइस आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है हमारे घर से। और गाइस बात कुछ ऐसा है कि बहुत दिनों से मेरा मोटो ब्लॉग्स नहीं आ रहा था, क्योंकि मेरा जो आईफोन 14 है वहाँ पर माइक का बहुत इशू रहता है। मैंने पहली बार भी मोनो का एक माइक लिया था। माइक को लेने के बाद वो आईफोन से कनेक्ट करने वाला एडोप्टर नहीं था, तो वो एडोप्टर भी लिया, 1200 रुपये में खरीदा फ्लिपकार्ट से। तो उसके बाद भी काम नहीं हुआ। सो कल ही मेरे पास ये आया है एप्पल का ओरिजिनल वायर्ड ईयरफोन। सो आज हम इस ईयरफोन को हेलमेट में कैसे सेट करें वो दिखाएंगे, और थोड़ा मोटो ब्लॉग्स भी आपको दिखाएंगे, क्योंकि माइक लगाने के बाद तो माइक चेक करना पड़ेगा, तो माइक भी आपको चेक करके दिखाएंगे। अभी चलिए हम हेलमेट को सेटअप करते हैं। सो गाइस ये सब है हमारी सारी चीज़ें जिसके मदद से हम अभी मोटो ब्लॉग्स करेंगे। सो ये है चेन माउंट, ये हेलमेट के इस हिस्से पे लगाएंगे, और ये है मोबाइल होल्डर, और ये स्क्रू मैंने अलग से परचेज़ किया था। और बाकी ये है मेरा एप्पल का ओरिजिनल हेडफोन जो मुझे पड़ा लगभग 2000 रुपये। मतलब अभी यहाँ पर MRP 2000 रुपये है, मैंने इसको 1500 में ख़रीदा था। ये रहा वो। अभी हम ये वाला हेडफोन को इंस्टॉल करेंगे हेलमेट में। ये है हमारा एक्सोर का हेलमेट, ये मुझे पड़ा है 4600 के आसपास। सो मैं इन सारी चीज़ों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको अच्छा लगे तो आप वहाँ से ऑर्डर कर लेना अपने लिए। अभी बने रहिए, हम अभी हेलमेट को सेटअप करते हैं। सो गाइस अपना हेलमेट हो गया रेडी, बिल्कुल एकदम रेडी हो गया। सो गाइस अपना जो ईयरफोन है वो मैंने यहाँ से निकाला है, यहाँ से, और ईयरफोन का जो माइक है उसको यहाँ पर सेट किया है। लोग देख सकते हैं इस पैड के अंदर एक होल करके, यहाँ पर एक होल करके यहाँ पर हमने चिपकाया है माइक को। और ये वाला जो पैड का स्ट्रैप है गाइस, इन स्ट्रैप को अगर इधर से हम लेते तो ये वाला ऐसा अटक जाता। सो मैंने इस चाकू से यहाँ पर 2 छेद कर लिया है। सो वहीं पर से हम लोगों ने स्ट्रैप को निकाला, और ये वाला ईयरफोन का वायर भी हमने वहीं से निकाला है। अभी इसका एक आप लोगों को टेस्ट भी देना पड़ेगा कि ये वर्किंग है या नहीं। सो गाइस सब कुछ हो गया बिल्कुल रेडी। ये रहा हेलमेट हम लोगों ने सेटअप किया, आप लोग देख सकते हैं। सो सब कुछ रेडी होगा। अभी हम इस हेलमेट का रिव्यू देंगे, मतलब ये तरीका वर्क करता है या नहीं। सब लोग बने रहे ब्लॉग में, सीधा आपको मिलते हैं बाइक पे मोटो ब्लिंक करते हुए। तो गाइस अभी हम आ गए सीधे हाईवे पे। मुझे तो नहीं पता गाइस कि आप लोगों को आवाज़ कैसी सुनाई दे रहा है या नहीं दे रहा है। आई होप कि आप लोगों को अच्छे से आवाज़ सुनाई दे। अभी मेरा वाइजर खुला हुआ है, सो मैं अभी अपना वाइजर डाउन कर लेता हूँ और उसके बाद आपसे बात करते हैं। तो गाइस अभी मेरा वाइजर फुल्ली बंद है। आई होप कि आप लोगों को मेरी आवाज़ बहुत अच्छी से सुनाई दे रहा होगा। सो गाइस मैं पिछले 1 साल से मोटो ब्लॉगिंग चैनल चला रहा हूं, और इस 1 साल में मुझे बहुत सारी दिक्कतों के सामना करनी पड़ी। दिक्कतें मतलब मेरा पास अभी जो फ़ोन है वो है आईफोन 14, और इसमें गाइस एक मेजर दिक्कत ये है कि आप लोग तो सब जानते हैं गाइस कि मोटो ब्लॉग में एक्सटर्नल माइक की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि आप लोगों को आवाज़ सुनाई देना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप लोगों को ठीक से आवाज़ ही सुनाई ना दे तो आप लोग क्या देखोगे, है ना। तो मेरा एक दोस्त है यूट्यूबर, तो उसने मुझे सलाह दी कि अपना आईफोन का ओरिजिनल वाला ईयरफोन लाओ, वायर वाला। सो अभी मेरे बाइक का स्पीड है 60, और 60 के स्पीड में अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। सो आपको आवाज़ कैसी सुनाई दे रही है गाइस कमेंट करके बताना। और गाइस आप लोगों में से जो मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आज से बहुत तगड़े तगड़े मोटो ब्लॉग्स आएंगे मेरे चैनल पे। तो अभी थोड़ा स्पीड अप करते हैं और उसके बाद आपसे बात करते हैं, देखते हैं कैसा होगा। सो गाइस अभी फिलहाल मेरा बाइक का स्पीड है लगभग 100 के आसपास। 100 के आसपास आप लोगों को कैसे आवाज़ सुनाई दे रहा है आप लोग कमेंट करके बताना मुझे। अभी यहाँ से लेते हैं यू टर्न, घर के लिए रवाना होते हैं। तो गाइस अभी मेरा रिकॉर्डिंग चल रहा है 4K 30 FPS में। मैं आपको अभी 1080 पे 60 FPS पे लगा कर दिखाता हूँ कि 1080 का 60 FPS का वाइड एंगल व्यू कितना आता है। तो गाइस अभी ये है 1080 60 FPS का वाइड एंगल व्यू। तो आप लोग गाइस कमेंट करके बताना कि 4K 30 FPS का वाइड एंगल व्यू अच्छा है या
1080 का 60 fps वाइड एंगल भी अच्छा है। उस हिसाब से मैं आप लोगों के लिए तगड़े तगड़े कंटेंट लेकर मोटो ब्लॉग्स लाऊंगा। तो गाइस आप लोगों में से जो भी चैनल पे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आईफोन का गाइस सबसे बड़ा दिक्कत ही है कि वो साउंड बहुत ज्यादा कैप्चर करता है। ज्यादा साउंड कैप्चर करने की वजह से आफ्टर मार्केट कोई भी माइक यूज करोगे सो उससे आपका मोटो ब्लॉगिंग में साउंड अच्छा नहीं आएगा। साउंड क्वालिटी अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके परचेस कर लेना। तो गाइस अगर ये वीडियो आप लोगों को कंफर्टेबल लगे तो वीडियो को एक लाइक करना और कमेंट करके बताना मुझे। पहले ये बाइक मैंने परचेस किया था तो तभी एग्जॉस्ट डला हुआ था। आज लगभग 8-9 महीने से मैं अपना जो स्टॉक वाला साइलेंसर है वो डाल के चला रहा हूँ। पहले मेरे पास शार्क का एग्जॉस्ट था जिसका साउंड गाइस बहुत ज़्यादा था। तो अभी एक एग्जॉस्ट है, वैसे मुझे उसका नाम नहीं पता अभी, पर वो एग्जॉस्ट जब आप बाइक को स्टार्ट करते हैं तो तभी इतना आवाज़ नहीं करता। जब आप एक्सीलरेटर को खींचोगे उसके बाद ही वो बहुत आवाज़ करता है। सो वो वाला एग्जॉस्ट मुझे अभी लगाना है। सो कुछ दिन बाद मैं बोरपेटा जा रहा हूँ अपने बाइक की सर्विसिंग के लिए। सो वहीं से डलवा के लाएंगे। सो गाइस आपको ये वाला वीडियो अगर वैल्यूएबल लगे वीडियो को एक लाइक कर देना। और भी तगड़े तगड़े मोटो ब्लॉग्स आएंगे, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन को प्रेस करके देना गाइस, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास जाए। अभी के लिए टाटा बाय बाय, लव यू ऑल।